अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल ज़ूफीस कुकिंग में। आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू का चीला। आप इसको बनाकर नाश्ते में भी खा सकते हैं और ये बनाने में बहुत ही आसान होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आलू का चीला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए हैं 3 बड़े साइज के आलू, जिनको मैंने छील कर धो लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिए हैं 2 अंडे। अगर आप अंडे खाना पसंद ना करते हो तो अंडे की जगह 2 से 3 बड़े चम्मच बेसन का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिए हैं 2 से 3 बड़े चम्मच मैदा, 50 ml वेजिटेबल ऑयल, आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स, 1 इंच का अदरक का टुकड़ा जिसको मैंने ग्रेट कर लिया है, आधा छोटा चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक, 2 हरी मिर्च बारीक कटी हुई, थोड़ा सा धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ। अब एक बड़ा बाउल लेंगे और ग्रेटर की मदद से इसमें आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। तीनों आलूओं को मैंने यहाँ पे ग्रेट कर लिया है। अब इसमें फ्रिज का ठंडा पानी डालकर 2 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। आलूओं को पानी में डले हुए 2 मिनट हो चुके हैं। अब एक दूसरा बाउल लेंगे और आलूओं को इस तरीके से उठाएंगे और हथेली की मदद से निचोड़कर इसका सारा पानी निकाल देंगे और दूसरे बाउल में डालते जाएंगे। अब एक छोटा बाउल लेंगे और इसमें डालेंगे अंडे, चिली फ्लेक्स, ग्रेटेड अदरक, कटी हुई हरी मिर्च और हरा धनिया और मैदा, और इन सभी चीजों को अच्छे से फेंट लेंगे। इन सभी चीजों को अच्छी तरीके से फेंटने के बाद इनको ग्रेटेड आलूओं में डाल देंगे और चम्मच की मदद से आलूओं में बैटर को मिला लेंगे। चीले का बैटर बिल्कुल तैयार है। मसाले डालते वक्त आपने देखा होगा कि मैंने इसमें नमक नहीं डाला था, तो नमक हमें बिल्कुल आखिर में डालना है, वरना अगर आप पहले से ही नमक डाल देंगे तो आलू पानी छोड़ देंगे और पूरा बैटर खराब हो जाएगा। तो अब हम इसमें डालेंगे नमक और एक बार मिक्स कर लेंगे। और चलिए अब आलू का चीला बनाना शुरू करते हैं। मीडियम फ्लेम पर गैस ऑन करके मैंने यहाँ पे एक नॉन स्टिक तवा ले लिया है। आप तवा या पैन कुछ भी यूज कर सकते हैं। अब इसमें तेल डालेंगे और तेल को पूरे तवे पर फैला देंगे और अब इसमें चीले का बैटर डालकर इसको गोल बना देंगे। ये देखिए, इस तरीके से आप चीले का साइज अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा कर सकते हैं। यहाँ पे मैं एक बार में 2 चीले बनाकर आपको दिखाऊंगी। अब इन चीलों को मीडियम टू लो फ्लेम पर दोनों तरफ से गोल्डन कलर आने तक सेक लेंगे। जब एक तरफ से चीला सिकना शुरू हो जाएगा तो उसे दूसरी तरफ से भी पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी गोल्डन कलर आने तक सेक लेंगे। चीले हमारे दोनों तरफ से अच्छी तरीके से सिक चुके हैं। आप देख सकते हैं इनका गोल्डन कलर आ गया है। चलिए अब इन्हें प्लेट में निकाल लेते हैं और इसी तरीके से बाकी के बचे हुए बैटर के भी चीले बना के तैयार कर लेंगे। आलू के चीले बनके तैयार हैं। आप देख सकते हैं कितना प्यारा इनका कलर आया है और ये खाने में बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। आप इन्हें बनाकर जरूर ट्राई करें और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ अपनी एक नई वीडियो के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।